बढ़ियागा। सूजन, ग्रंथियों का फूलना और शरीर में थकावट या कमजोरी की स्थिति में भी ये दवा असर दिखाती है। सिर और आंखों पर असर, अगर आपको माथे और कनपटी में दर्द होता है जो आंखों तक जाता है, खासकर दोपहर के बाद, तो बढ़ियागा कारगर हो सकती है। आंखों में टीस, जलन और पलकों में कंपन, इन सब पर ये राहत देती है। सांस और खांसी की समस्याएं, एलर्जी, जुकाम, छींकें और दमा जैसी समस्याओं में यह दवा बहुत उपयोगी मानी गई है। खांसी जो दोपहर में बढ़ जाती है या बलगम जो मुंह और नाक से अचानक बाहर निकलता है, इन लक्षणों में बढ़ियागा राहत देती है। इस दवा को आमतौर पर 1 सेंट से 6 पोटेंसी में दिया जाता है। होम्योपैथी से जुड़ी और जानकारी के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।